घर पार सैलून जैसे रिजल्ट्स सिर्फ 595 रुपए में। पिजन का 1200 वॉट्स हेयर ड्रायर 3 स्पीड और टेम्परेचर सेटिंग्स के साथ। कूल शॉट, हॉट और वार्म, हर मौसम के लिए परफेक्ट। फोल्डेबल हैंडल और स्टाइलिश पिंक डिजाइन, दोनों के लिए, विमेन एंड मेन। 2 साल की वारंटी भी मिल रही है। इतना सस्ता और ब्रांडेड? लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी चेक करो।